नमस्ते सबैमा नमस्ते र सधैँ चाहिँ तपाईँको भाइ दार्जिलिङ सुरज राइडर आज फेरि नयाँ ब्लगसँग आइपुगेको छ। डु वाच टिल द एन्ड। सो टुडे विल बी लिभिङ फर दार्जिलिङ। सो आजको मैले स्टार्टिङ भिडियो बाटोबाट क्लिक गरिरहेको छु। सो तपाईँलाई दार्जिलिङको भिडियो मनपर्छ होला। स्टे ट्युन विथ दार्जिलिङ सुरज राइडर। ऑलमोस्ट रेडी विथ माई रुद्राक्ष। सो अभी चलते दार्जिलिंग के लिए। गणपति बाबा मोरिया। सो सदगुरुदेव महाराज की जय। सो चलिए आज का राइड शुरू करते हैं गाइस। दार्जिलिंग के लिए टीचर्स डे ब्लॉग। चलिए चलते हैं गाइस। हुन्छ दाजु हवस्। सो गाइस हाईवे पे निकल चुके हैं आपका भाई दार्जिलिंग सूरज राइडर। गाइस और आज जा रहा है आपका भाई दार्जिलिंग के लिए। देखिए गौ माता, जहाँ देखो वहीं पे गौ माता सुबह सुबह। जय नंदी महाराज। सो गाइस पहुंच गए सुकुना। इधर से सीधा जाएंगे तीनधारे। हमको जाना यहाँ से पंखाबारी होते हुए या रोहिणी होते हुए। कौन सा भी रास्ता जल्दी लगे वही रास्ता पकड़ेंगे। आप देखिए बच्चा रास्ते में, क्या करे डॉगी। तो गाइस अभी है हम सुकुना से आर्मी एरिया की ओर जा रहे हैं और आर्मी एरिया का ब्लॉग नहीं करते। सो गाइस आर्मी एरिया क्रॉस हो गया और आर्मी एरिया का ब्लॉगिंग नहीं करते। हम तो पहुंच चुके हैं। सो अभी हम पहुंच गए सिमुलबाड़ी और आगे बढ़ते हुए गाइस रास्ता बहुत ही खराब। अभी रेनी सीजन के चलते हुए देखिए जहाँ देखो वहीं पे गड्ढा ही गड्ढा है गाइस। और सुबह सुबह है इसीलिए आराम से चल पा रहा है, वरना दोपहर का टाइम होता तो रास्ते में गाड़ियों का आवाज़ बहुत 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 रहता था। तो देखिए गड्ढा आराम से देख के चलने का गाइस। ओहो देखिए इस टोल प्लाजा रोहिणी पहुंच गए हम। और सुबह सुबह गुड मॉर्निंग। तो गाइस टोल प्लाजा में हम टोल नहीं देते हैं क्योंकि बाइक का सिर्फ 5 रुपये लगता है तो वो लोग नहीं लेते हैं। तो चलिए चलते हैं गाइस, चलते हैं गाइस। देखिए ब्यूटीफुल, कितना अच्छा हुआ यहाँ नीचे। वाओ। सो आप लोग यहाँ भी घूमने के लिए आ सकते हैं गाइस अभी के टाइम में। वाह देखिए कितना अच्छा दूध की तरह बह रहा है पानी। ओहो चलिए चलते हैं गाइस। गाइस हम रोहिणी होते हुए दार्जिलिंग के लिए निकल चुके हैं और आज वेदर थोड़ा साफ साफ नज़र आ रहा है। पता नहीं ऊपर का व्यू क्लियर है कि नहीं, क्योंकि मैं जब भी आप लोग को व्यू दिखाना चाहता हूँ ऊपर का तो क्या करें, कभी नहीं चांस मिलते। सो गाइस पहुंच गए रोहिणी वाटरफॉल्स। ओहो देखिए
ब्यूटीनेस देखिए, ब्यूटीनेस, वाव। थोड़ा सा वीडियो करके निकल जाएंगे गाइस यहाँ से। देखिए गाइस ब्यूटीनेस, ओहो ब्यूटीफुल। ये कहाँ पे है? रोहिणी पे। देखिए क्या सुंदर लग रहा है। वेलकम यू टू रोहिणी वाटरफॉल। यहाँ पर बोन फायर रेस्टोरेंट भी कर सकते हैं। कीप रिवर क्लीन, ये ज़रूरी है, रिवर क्लीन रखिए। मेन थिंग ऊपर से कितना अच्छा से आ रहा है। तो गाइस चलिए चलते हैं अब। ये है रोहिणी वाटरफॉल्स। तो गाइस सूर्यदेव का आगमन हो रहा है और यहाँ से जो नीचे एक रास्ता जाता है ओल्ड एज होम के लिए जाता है। और वहाँ पे मेरा शंभू, हर हर शंभू, जय मां अंकल बाबा। और ये दार्जिलिंग के लिए बस जा रहा है। सुबह 6 बजे को निकलता है ये बस। और यहाँ पे हाफ एन आवर के लिए लंच के लिए रुकते हैं, ओ सॉरी ब्रेकफास्ट के लिए रुकते हैं, फिर चले जाते हैं। आपको ऑलमोस्ट 9 बजे तक तो आराम से पहुंचा देगा दार्जिलिंग। नज़ारा देखे नीचे का। और अभी हम जा रहे ऊपर दार्जिलिंग। ओहो देखिए, जहाँ देखो हरियाली हरियाली। तो गाइस आज भी आपको मैं व्यू नहीं दिखा पाया गाइस। देखिए कितना फॉगी है नीचे। सो एनी अदर टाइम अगेन सिर्फ उसी का ब्लॉग करेंगे उस दिन, जब भी वेदर खुलेगा। देखिए कर्शन कितना अच्छा दिख रहा है, लेकिन नीचे तो बैड लक। कि वहाँ पे नीचे इतना व्यू अच्छा दिखता था यहाँ से, लेकिन फॉगी के कारण टोटली So guys, अब हमारा एंट्री होने वाला है कहाँ पे? कुर्शंग पे। देखिए कुर्शंग, वेलकम टू कुर्शंग गोरखालैंड टेरिटोरियल एडमिनिस्ट्रेशन। तो चलिए यहाँ पे जैकेट पहनते हैं और यहाँ से व्यू देखिए कुर्शंग का, ब्यूटीफुल कुर्शंग। तो यहाँ से जाएंगे तो गिद्धे पहाड़, और वो रास्ता ऊपर जो जा रहा है ऊपर में, वो आपको ले जाएगा हनुमान टोक मंदिर ऊपर में। सो चलिए। सो गाइस ये है कुर्शंग का व्यू ऊपर से। देखिए ब्यूटीफुल, क्या सुंदर दिख रहा है। सो गाइस पहुंच चुके हम कुर्शंग, और ये है कुर्शंग मेन टाउन। और वहाँ पे कुर्शंग रेलवे स्टेशन एट द अल्टीट्यूड ऑफ 4864 फीट। और हम जा रहे हैं आगे, और रास्ता देखिए, ओहो। और यहाँ से नीचे जाएंगे पंखाबारी होते हुए आप सिलीगुड़ी के लिए निकल जाएंगे, ये रास्ता भी। और ये है यहाँ से टोटल कुर्शंग बाजार। गाइस जैसे ऊपर चढ़ता जा रहा हूँ, वेदर देखिए खराब होता जा रहा है गाइस। सो गाइस यहाँ पे है शंभू जी का मंदिर,
जय भोलेनाथ, जय हो शंभु, हर हर महादेव, महादेव जी की जय हो। और वहाँ पे था मेरा शंभु जी का मंदिर। So guys, reach गोराबारी। अभी हम है गोराबारी पे गाइस। अब देखिए यहाँ पे भी झरना, वाटरफॉल्स। देखिए so many waterfalls on the way towards Darjeeling। तो अगर आप लोग आना चाहते हैं तो सितंबर is very beautiful time to visit Darjeeling, क्योंकि सितंबर अक्टूबर से यहाँ पे जोड़ का टूरिस्ट लोग आने का टाइम है। तो आप लोग भी आइए, अपना बाइक लेके आइए, गाड़ी लेके आइए और घूम के जाइए और दार्जिलिंग का यादें अपने साथ लेके जाइए। यहाँ भी है छोटा वाला एक, देखिए हम दिखाएंगे आपको। वो रहा छोटा वाला, देखिए वो रहा। So guys, पहुंच चुके हैं हम अभी सोनादा, और ये है सोनादा। थोड़ा वेदर अच्छा होता हुआ सोनादा से। अगर ये है सोनादा का रेलवे स्टेशन, ये वाला जो दिख रहा है आपको, इस्टेब्लिश इन 1893। गाइस, सोनादा क्रॉस करके आगे बढ़ते हुए, और दार्जिलिंग में ठंडा बढ़ चुका है गाइस, क्योंकि बहुत दिन बाद मैं सुबह बाइक राइड कर रहा हूँ। और ये मेरा पतला वाला विंड शीटर जो लगाया हुआ हूँ मैं, ये वाला टाइप का, ये उतना गर्मी नहीं दे रहा है गाइस। तो अब मोटा कपड़ा निकालने का टाइम आ गया शायद, क्योंकि नाग पंचमी ख़त्म हो गया। नाग पंचमी के बाद तो यहाँ पे तो और ज़्यादा ठंडा बढ़ जाता है गाइस। सो आइंदा से ख्याल रखूँगा, सुबह चलना हो तो मेरा वो मोटा वाला लेदर का जैकेट या थोड़ा मोटा वाला फर का जैकेट भी है, वो लगा के राइड करना है आप। और कभी लॉन्ग राइड जाता हूँ तो उसके लिए तो राइडिंग जैकेट यही है, और पैंट भी है, राइडिंग पैंट। राइड करूँगा, आपको जो व्यू दिखाना है वही ना दिखा पाऊँ तो क्या होता है, बोरिंग हो जाता है। तो मैं ज़्यादा जैसा रेनी सीजन में ब्लॉग ऑफ ही रखता हूँ, क्योंकि विदाउट माइक ब्लॉगिंग करना अच्छा नहीं लगता है। तो गाइस ऐसा है, और मुझे वॉइस ओवर करना अच्छा नहीं लगता है। सो गाइस, पहुंच चुके हम जोर बंगलो, और ये है जोर बंगलो। और यहाँ से मेरे ऊपर जाएंगे तो आप पहुँच जाएंगे टाइगर हिल, और यहाँ से इधर जाएंगे तो आप 6 माइल होते हुए कालिम्पोंग गैंगटॉक के लिए निकल जाएंगे। ये रास्ता जो गाड़ी आ रहा है, और हमको जाना है सीधा। और अगर आपको टाइगर टॉप्स पता नहीं है तो ये ऊपर जाता है टाइगर टॉप्स। ओहो, थक गया गाइस। रेलवे स्टेशन, और फॉगी के कारण कुछ भी तो नहीं दिखा पा रहे, क्या करें। चलिए गाइस, कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम करेंगे फिर वीडियो, बहुत अच्छा वाला वीडियो करेंगे। सो गाइस, पहुंच गए बताशे, और वेदर थोड़ा अच्छा होता हुआ, ये भी अच्छा ही है। पहुंच चुके अभी हम डाली,
और वो है मोनेस्ट्री जो दिख रहा है आगे में। बुद्धम शरणम गच्छामि, संगम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि। देखिए ये है, आइएगा जरूर गाइस। हंस वैकुंठ धाम, यहाँ से जाते हैं आश्रम के लिए। सदगुरु से महाराज की जय। और वो है आश्रम ऊपर में। तो अभी पहुँच गए गाइस दार्जिलिंग। दार्जिलिंग का ब्लॉग कैसा लगा आप लोग को? वैसे तो मैं पहले भी डाला था दार्जिलिंग का ब्लॉग, लेकिन थोड़ा उसमें ज़्यादा डिस्टर्बेंस था, इसलिए मैं वो रिमूव कर दिया वीडियो, और इसीलिए ये नया वीडियो डाल रहा हूँ मैं आज। सो डू कमेंट गाइस, लाइक कीजिए। आपका लाइक कमेंट मुझको देखने में बहुत बहुत अच्छा लगता है, सच में गाइस। सो बैठते, और आज टीचर्स डे है और सभी लोग रेडी होके जा रहे हैं। सभी स्कूल में टीचर्स डे का सेलिब्रेशन होता है, और टीचर्स डे ब्लॉग वो भी आएगा। अलग पहुंच चुके हम, और ये है दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन। तो यहाँ पे है दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन गाइस। तो यहाँ से आपको टिकट मिल जाएगा अंदर से, और टिकट लेके आप घूम पाएंगे ब्यूटीफुल दार्जिलिंग रेलवे स्टेशन। और ये सब दार्जिलिंग, हम दार्जिलिंग घुस सके हैं। और यहाँ पे है डाली स्टैंड, और आगे में यहाँ से नीचे जाएंगे आप लोग तो सीधा दार्जिलिंग पहुँच जाएंगे। और हमको जाना है ऊपर से, क्योंकि हमारा वन वे है, इसीलिए। थैंक यू। ओह माय गॉड, कितना बड़ा गड्ढा था। ऑलमोस्ट गड्ढे में घुसते घुसते सेव कर दिया बाइक को गाइस। देखिए कितना बड़ा बड़ा गड्ढा है, देखिए तो बाप रे। स्पीड में आएंगे तो कंट्रोल नहीं होगा गाइस, देखिए। हम बने तुम। तो गाइस पहुंच चुके हम अभी म्युनिसिपैलिटी बिल्डिंग के ठीक नीचे, स्टेट बैंक के ठीक नीचे। और ये है कैपिटल हॉल। गाइस आज का ब्लॉग ख़त्म करने का टाइम आ गया है, और आप लोग को यहाँ से होटल वगैरह जितना भी मिल जाएगा, यहाँ से ऊपर में नीचे में बहुत जगह आपको मिल जाएगा यहाँ पे। सो सीधा जाएंगे चौरस्ता, और हम नीचे जाएंगे। नीचे से भी आपको चौरस्ता नहीं मिलता है, लेकिन ये ईजीएस्ट वे है। देखिए होटल वगैरह यहाँ से मिल जाएगा आपको। सो अभी हम घर के लिए और अपना ब्लॉग यहीं पे हम ख़त्म करते हैं गाइस, क्योंकि आपका भाई पहुँच चुके हैं आज दार्जिलिंग। और टाइम अपडेट 8:11। मैं घर से निकला था 8:10 पे, और थोड़ा मुझे पेट्रोल वगैरह डालने में टाइम लग गया, और हवा वगैरह प्रेशर वगैरह चेक करने में वहाँ पे 1-2 और जैकेट लगाने में थोड़ा टाइम, इसीलिए। तो आज के लिए दार्जिलिंग सूरज राइडर को इजाज़त दीजिए। Until my next vlog guys, tata bye bye from Darjeeling Suraj Rider. So don't forget to like, comment and subscribe. Bye bye tata। ये लाइन भी होटल से भरा हुआ है मेरा घर के सामने, तो ज़रूर आप लोग आइएगा। So bye bye guys, thank you for watching इतने देर तक, थैंक यू।